News just coming in as probe gathers pace. Body of a child is being exhumed for post-mortem in the cough syrup linked death case. The Chhindwara local SP has confirmed to CNN News 18 that the body will be exhumed. This after News 18 exposed the loopholes in the way the district administration was handling the matter. The News 18 team confronted the SDM over the fact that not a single post-mortem had taken place. Listen into this exclusive conversation that my colleague Manoj Sharma had with the local superintendent of police on the decision of the administration to exhume the body of a child. सर, आपने एफआईआर दर्ज कर ली है, गिरफ्तारी भी कर ली? जी, कल ही इसमें प्रकरण पंजीबद्ध हुआ है। जो श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स है कांचीपुरम की, जो कि मैन्युफैक्चरर है कोल्ड्रिफ की, और इसके अतिरिक्त जो डॉक्टर हैं जिन्हें प्रिस्क्राइब किया है डॉक्टर प्रवीण सोनी, इनके खिलाफ में प्रकरण पंजीबद्ध किया गया है। एक बात हो रही सर कि बड़ी इतने दिनों से सिलसिला 1 महीने से चल रहा था, तो बड़ी मांग हो रही थी कि आखिर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, देर क्यों हुई? देखिए, जो इनिशियली चूंकि ये बच्चों के जो बीमार होने का सिलसिला इस तरीके से होता था कि वो पहले इनको सर्दी खांसी होती थी, और सर्दी खांसी होने के बाद जो है कुछ दिनों बाद जो दूसरे सिम्टम्स डेवलप होते थे और वो रीनल फेलियर की तरफ चले जाते थे। तो ये प्रकरण जब ये रिपीट होना चालू हुए तो इसमें एक विधिवत जो है लैब रिपोर्ट की भी आवश्यकता होती है कि जो टेस्ट हुए हैं, अगर कोई ड्रग दिया गया है उसको, तो उसका टेस्ट रिपोर्ट्स आनी जरूरी होती है, प्लस ब्लड सैंपल्स वगैरह जो है वो कलेक्ट करके भोपाल से और जगह से जो टीम्स आई थी उनकी रिपोर्ट अपेक्षित थी कि एक रिपोर्ट आ जाती तो एक कॉन्क्रीट एक एविडेंस रहता है और एक कॉन्क्रीट एक हमारे पास में ग्राउंड रहता है, तो जिसको कि हम आगे जाकर के इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। तो इसी वजह से चूंकि रिपोर्ट्स जब आई हैं उसके बाद ही आते साथ ही जो है इसमें प्रकरण पंजीबद्ध किया गया। छिंदवाड़ा में देर रात जो तमिलनाडु में एक कोल्ड्रिफ कफ सिरप बनाने वाली कंपनी की रिपोर्ट आई है, जिसके लिए 1 अक्टूबर को लिखा गया था कि उसकी जांच करके रिपोर्ट भेजें तमिलनाडु सरकार को। कल देर रात जो रिपोर्ट आई है उसमें टॉक्सिक सब्सटेंस 48% पाए गए हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी ने पूरे मध्य प्रदेश में इसकी सप्लाई को बैन कर दिया है। इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना के लिए और क्या जिम्मेदार हो सकती है घटनाएं कारण, उसके लिए पानी के सैंपल को नीरी भेजा है। और एक सिर्फ कोल्ड्रिफ तमिलनाडु की मैन्युफैक्चरिंग थी, तो वो टेस्टिंग रिपोर्ट आने के बाद उसको पूरे मध्य प्रदेश में बैन कर दिया गया है। जो भी उसका स्टॉक था वो सीज कर दिया गया है, और इसमें प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने के इंस्ट्रक्शंस जारी किए गए। पूरा इंस्पेक्शन करें, जहाँ जहाँ इसका सप्लाई हुआ है हर पेरीफेरी में जाएं, हर शॉप पे जाएं, मेडिकल स्टोर पे जाएं, जहाँ जहाँ इसकी सप्लाई हुई है, और उसकी सैम्पलिंग करें, उसकी जब्ती करें। In a tragic incident,